बिना मौसम बदले भी छींक आ जाए तो हो जाइए तैयार, क्योंकि आज टिलिस्मानी आयुर्वेदा लाया है आयुर्वेदिक 3 टिप्स। नंबर 1, तुलसी शहद का कमाल। रोज सुबह 5 तुलसी की पत्तियां और 1 चम्मच शहद लें, रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ती है। नंबर 2, हर्बल काढ़ा हर दिन। सौंठ, काली मिर्च, गुड़, मुलेठी, इनसे बना काढ़ा पीजिए, बदलते मौसम का असर नहीं होगा। नंबर 3, नस्य क्रिया, नाक में तेल डालना। रोज सुबह 2 बूंद तिल का तेल नाक में डालें, वायरस अंदर जाने से रुकते हैं। तो अगली बार मौसम बदले, आप नहीं बदलेंगे। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।